الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نذير له ولا مشير له ولا معين له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا وهادينا ومرشدنا وقائدنا ورحيمنا وكريمنا ورؤوفنا وتبيب قلوبنا وإمامنا وإمام الأنبياء وسيد الرسل وخاتم الأنبياء محمد المصطفى وعلى آله المجتبى أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون قال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم صدق الله وصدقنا رسوله النبي الصادق الوعد الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين يا إلهي جب تلک میرے جسم میں جان رہے تجھ پہ صدقے تیرے محبوب پہ قربان رہے میں رہوں یا نہ رہوں
दुआ है मेरी के दीन अहमद रहे और इज्जत कुरान रहे। हजारों साल तुझ पर ऐ मदीना मैं फिदा होता, जो बस चलता तो मर कर भी न तुझसे मैं जुदा होता। या इलाही आज हमें सिद्दीक सा ईमान पैदा कर, उमर फारूक सा कोई जरी इंसान पैदा कर। जहां गुम हो हया वहां उस्मान पैदा कर, अली अल मुर्तजा शेरे खुदा की आन पैदा कर। तमाम हजरात मोहब्बत के साथ बा आवाज़ बुलंद इबादत की नीयत के साथ नमाज वाला दुरूद शरीफ पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद वाला आली मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम वाला आली इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद वाला आली मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम वाला आली इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मेरे वाजिबुल एहतराम दोस्तों और बुजुर्गों, आज 13 मार्च 2021, 28 रजबुल मुरजब सन 1442 हिजरी, मदरसा अरबिया जमालुल कुरान शहर लाहौर का ये अजीम शान प्रोग्राम हज़रत क़ारी ग़ुलाम यासीन साहिब डेरवी दामत बरकातहुमुल आलिया ने तरतीब दिया। इंशाअल्लाह इस प्रोग्राम में 8 बच्चे जिन खुश नसीबों की आज दस्तार बंदी होगी और उन्होंने कुरान मजीद का हिफ्ज मुकम्मल किया, अल्हम्दुलिल्लाह कारी साहब ने बड़ी मेहनत फरमाई, इतना बड़ा प्रोग्राम तरतीब दिया। लेकिन लगता है कि आप हजरात या काफ़ी देर से बैठे हैं, थके हुए हैं, या आप जल्दी जाना चाहते हैं, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह बड़े बड़े कुरान ने कुरान की तिलावत की, अभी कारी साहब ने नात शरीफ भी पढ़ी, लेकिन मजमे में से बिल्कुल खामोशी है, सुकूत है, किसी ने सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह नहीं कहा। तो क्या आप थके हुए हैं तो फौरन दुआ करा देते हैं? देखा ना, जवाब ही नहीं दिया। देखो नारा लगाना है तो मुजाहिदों की तरह लगाओ, मुजाहिदों की तरह नारे तकबीर की आवाज आनी चाहिए। नारे माशाल्लाह, देखें आप थोड़ा जागने का सबूत देंगे तो थोड़ी सी बात हो सकेगी। तो आप जाग रहे हैं ना, माशाल्लाह जागने का सबूत भी देते रहेंगे ना। आप में से सारे वो साथी हाथ खड़ा करें जो नहीं जाग रहे, अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज का ये प्रोग्राम अजमत कुरान के उनवान से है। किसके उनवान से है? अजमत कुरान के उनवान से। और खुश नसीब है वो वालिदैन जिनके
کے بچوں نے آج قرآن مجید کو مکمل حفظ کیا. میں مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ ان کے بچوں نے قرآن مجید حفظ کیا. یہ کوئی عام بات نہیں ہے, یہ بہت بڑا مقام ہے. میں کہتا ہوں اس دنیا کائنات کے اندر قرآن مجید کے حفظ سے بڑی کوئی ڈگری نہیں ہے. اور یہ غریبوں کے بچے قرآن حافظ حفظ کرتے ہیں, حافظ قرآن بنتے ہیں. اگر امیروں کے بچے نہیں پڑھتے تو اللہ کی قسم غریبوں کے بھی اگر بچے نہیں پڑھیں گے, لیکن اللہ نے قیامت تک قرآن کو محفوظ رکھنا ہے. بتائیں قرآن قیامت تک محفوظ ہے؟ سارے بولے نا, قرآن قیامت تک محفوظ ہے. کیونکہ اللہ رب العالمین نے فرمایا اللہ نے فرمایا اس قرآن کو نازل بھی ہم نے کیا اور اس قرآن کی حفاظت بھی ہم کریں گے. اگر بچے چھوٹے امیروں کے بچے پڑھنا چھوڑ دیں گے, اللہ غریبوں کے بچوں کو قرآن کا حافظ بنا دے گا. اگر غریبوں کے بچے بھی قرآن نہیں پڑھیں گے, صحت مند قرآن نہیں پڑھیں گے, اللہ بیماروں سے قرآن پڑھوا دے گا. آنکھوں والے قرآن نہیں پڑھیں گے, اللہ نابینوں کو قرآن کا حافظ بنا دے گا. اگر اللہ رب العالمین ہاتھوں اور پاؤں والے نہیں پڑھ سکیں گے, اللہ کی قسم میں نے ہاتھ اور پاؤں سے لنگڑے قرآن کے حافظ دیکھے ہیں. کیونکہ اللہ نے اعلان فرما دیا انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون. فرمایا ہم نے اس قرآن کو اتارا ہے, ہم اس قرآن کی حفاظت بھی کریں گے. اللہ پاک قرآن کی حفاظت کرنا بھی جانتے ہیں. وہ دیکھو اگر بیت اللہ کی جب ابرہ نے حملہ کرنے کی کوشش کی, انسانوں نے اگر حفاظت سے پیچھے ہٹ گئے, اللہ پاک نے ابابیلوں کو بھیج کر مکہ مکرمہ بیت اللہ کی حفاظت کروائی. میرے اللہ کسی کے محتاج نہیں. آپ برے صغیر کا مطالعہ کرو. جب برے صغیر میں انگریز آیا تھا, انگریز نے بڑی محنت کی, انگریز نے بڑی کوشش کی کہ ہم مسلمان کو ختم کر دیں, مسلمان کے اندر سے قرآن کو نکال دیں, مسلمان کے اندر سے دین کو نکال دیں, مسلمان کے اندر سے ایمان کو نکال دیں, مسلمان کے اندر سے دینی تہذیب کو نکال دیں. لیکن مسلمان سے وہ دینی تہذیب کو نہ نکال سکے, مسلمان کے اندر سے ایمان کو نہ نکال سکے, مسلمان کے اندر سے دینی جذبے کو نہ نکال سکے, تو واسرائے برطانیہ نے کہا مجھے تحقیق کر کے بتاؤ کیا وجہ ہے کہ مسلمانوں کے دل کے اندر سے ہم نے بڑی محنت کرنے کے بعد بھی ایمان نہیں نکال سکے, مسلمانوں کی تہذیب اسلامی نہیں نکال سکے. انہوں نے کہا کہ یہ اصل بات یہ ہے کہ یہ جو قرآن ہے, جب تک مسلمانوں کے اندر قرآن موجود ہے, آپ مسلمانوں کے ایمان کو ختم نہیں کر سکتے. دیکھنا اگر آپ کی ہی صورت حال رہے گی تو پھر خطیب کو چلنا مشکل ہے. آپ کو مزہ آ رہا ہے تو سبحان اللہ کہیں. اللہ نے جس کو زبان دی ہے وہی سبحان اللہ کہے. تو میں عرض کر رہا تھا انہوں نے کہا جب تک مسلمان کے سینے میں قرآن موجود ہے, جب تک یہ قرآن کے مدارس موجود ہے, جب تک یہ قرآن پڑھنے والے طلبہ موجود ہیں, جب تک یہ قرآن پر اپنی جان قربان کرنے والے قرا موجود ہیں, اللہ کی قسم مسلمان کے دل سے تم ایمان نہیں نکال سکتے. تو اس نے کہا اس طرح کرو, علماء کو ختم کر دو, قرآن کو ختم کر دو. کہا گیا جی علماء کو بھی ختم, قرآن کو بھی ختم. اس نے کہا جتنا پیسہ لگے لگا دو, جتنی فوج لگے لگا دو, جتنی خرچہ آئے کر دو. پھر اس نے کیا کیا, اللہ اکبر, کئی کئی میل تک اس نے علماء کو قتل کر کے ان کی میتوں کو چمڑوں کے اندر, جانوروں کے چمڑوں کے اندر بند کر کے درختوں کے اوپر لٹکا دیا. قرآن کے حفاظ کو اس نے قتل کرنا شروع کر دیا, قرآن کے نسخوں کو اٹھا کر اس نے جلانا شروع کر دیا, قرآن کے نسخوں کو اٹھا کر اس نے دریا برد کرنا شروع کر دیا. 6 مہینے تک 2.5 لاکھ فوج نے محنت کی. کتنے مہینے فوج کتنی تھی؟ 2.5 لاکھ فوج نے 6 مہینے تک محنت کی, بڑی محنت کی, اور انہوں نے جا کر رپورٹ پیش کر دی. رپورٹ میں کہا گیا کہ ہم نے قرآن کو ختم کر دیا, قرآن پڑھنے والوں کو ختم
ختم کر دیا، قرآن کے مجاوروں کو ختم کر دیا۔ وہ خوش ہو گیا، خوشی سے اس نے ایک تقریب رکھی۔ جیسے ہی وہ تقریب کے اندر آیا، اس تقریب کے پاس ہی کہیں سے قرآن پڑھنے کی آواز آ رہی تھی۔ لگتا ہے آپ کو مزہ نہیں آیا۔ اگر آپ کو قرآن کی یہ بات مزہ دے رہی ہے تو آپ اپنی زبان سے سبحان اللہ کی گونج آنی چاہیے۔ تو اس نے کہا، قرآن کی آواز آئی، وہ تو تلملا اٹھا، وہ تو غصے کے اندر کھڑا ہو گیا۔ اس نے کہا، ہم نے اتنا لاکھوں روپے خرچہ کر دیا، ہم نے کروڑوں روپے خرچہ کر دیا، 2.5 لاکھ فوج ہم نے جھونک دی، 6 مہینے تک تم محنت کرتے رہے، تم نے تو کہا قرآن بھی ختم ہو گیا، قرآن پڑھنے والے بھی ختم ہو گئے، حافظ بھی ختم ہو گئے، علماء بھی ختم ہو گئے، قراء بھی ختم ہو گئے، قرآن کے نسخے بھی ختم ہو گئے، تو یہ قرآن پڑھنے کی آواز کہاں سے آ رہی ہے؟ اب وہ جو فوج کا کمانڈر تھا وہ دوڑنے لگا، بڑا اس کے اندر غصہ تھا۔ دوڑ کے اس نے کہا، تلاش کر کے آؤ کہاں سے ہے۔ قریب ہی جا کر دیکھا، ایک کچا مکان ہے، بے آباد مکان ہے۔ اس مکان سے وہ آواز آ رہی تھی۔ اب وہ فوج والے دوڑ کر اس مکان کے اندر گئے۔ جب اس مکان کے اندر جا کے دیکھا، ایک 7 سال کا بچہ جس کی آنکھیں نہیں ہیں وہ قرآن کی تلاوت کر رہا تھا۔ لاہور والا میرا غور سے سننا، اللہ اکبر، 7 سال کا بچہ ہے، آنکھوں سے نابینا ہے، اس کی آنکھیں نہیں ہیں، لیکن اس چھوٹے سے بچے کے دل کے اندر اللہ نے پورا قرآن رکھ دیا۔ اب وہ فوج والے اس کو پکڑ کے لے گئے، فوج والے اس کو اپنے کمانڈر کے پاس لے کے گئے۔ اس نے کہا، جی یہ دیکھو۔ اب وہ کمانڈر اس کو لے کر وائسرائے برطانیہ کے پاس لے کے گیا۔ اس نے کہا، میں نے علماء کو ختم کر دیا، میں نے قرآن کے نسخوں کو ختم کر دیا، میں نے مدارس کو بلڈوز کر دیا، میں نے مدارس کو ختم کر دیا، لیکن بتاؤ اب یہ نابینا بچہ ہے جس کی آنکھیں تک نہیں ہیں، 7 سال کی عمر کا بچہ، اس کے سینے میں پورا قرآن ہے، اب میں ان بچوں کو کیسے ختم کر سکتا ہوں؟ تو انشاءاللہ قرآن رہے گا۔ قرآن جو کہتے ہیں وہ ہاتھ کھڑا کر کے رہے، قرآن رہے گا، قرآن والے رہیں گے، مدارس رہیں گے، مدارس والے رہیں گے، مسجدیں رہیں گی، مسجد والے بھی رہیں گے۔ انگریز بھی مٹ گیا اور انگریز کی ماننے والے بھی مٹ گئے، کیونکہ اللہ نے وعدہ کیا، انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون۔ فرمایا، ہم نے اس قرآن کو اتارا، اس قرآن کی حفاظت بھی ہم ہی کریں گے۔ اللہ اکبر، یہ صرف آج سے نہیں، آج بھی آپ کو دنیا کے اندر یہ چیز ملے گی۔ آج بھی دنیا کا باطل یہ کوشش کرتا ہے کہ کسی طریقے سے یہ مدارس بند ہو جائیں، کسی طریقے سے یہ مدارس ختم ہو جائیں، کسی طریقے سے یہ مدرسے چلنے والے ختم ہو جائیں۔ کبھی کس بہانے سے وہ مدارس کے اوپر اٹیک کرنا، کبھی کس بہانے سے مدارس کے اوپر اٹیک کرنا، کبھی ان کے فنڈ کو بند کرنے کی کوشش کرنا، کبھی کس کے قسم کی پابندیاں لگوا کر مدارس کے فنڈ کو ختم کرنے کی کوشش کرنا۔ رب اکبر کی قسم، تم مدارس کے فنڈ بند کر سکتے ہو، تم علماء کو پابند کر سکتے ہو، تم علماء کو جیلوں کے اندر ڈال سکتے ہو، تم حفاظ کو جیلوں میں ڈال سکتے ہو، تم قراء کو جیلوں کے اندر ڈال سکتے ہو۔ رب اکبر کی قسم، یہ قرآن والے جان تو دے دیں گے لیکن قرآن پر آنچ نہیں آنے دیں گے۔ انشاءاللہ، کہنا زور سے، جو قرآن والا ہے وہ کہے انشاءاللہ۔ ہم جان تو دیں گے لیکن قرآن پر آنچ نہیں آنے دیں گے۔ اللہ اکبر، یہ آج کی بات نہیں، امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے اندر آپ ذرا مطالعہ کرو، قرآن کا مطالعہ کرو، سورہ منافقین کو اٹھاؤ۔ سورہ منافقین کے اندر ایک آیت کھڑی ہے، ہم الذین یقولون لا تنفقوا علی من عند رسول اللہ حتی ينفضوا۔ اللہ اکبر، وہ منافقین کہتے تھے، وہ بھی یہودی تھے، وہ بھی یہودیوں کے ماننے والے تھے، وہ کہتے
कहते थे कौन हमुल्लज़ीन यकूलून ला तुन्फिकू, फिर कहते थे ना खर्च करो इनके ऊपर, किनके ऊपर, जो मदारिस वाले हैं, ना खर्च करो इनके ऊपर जो साहब सुफा में बैठे हैं, ना खर्च करो इनके ऊपर जो इमाम अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शागिर्द हैं, ना खर्च करो इनके ऊपर जो कुरान पढ़ने के लिए आई हैं, ना खर्च करो इनके ऊपर जो हदीस पढ़ने आई हैं, ना खर्च करो इनके ऊपर। जब तुम खर्च नहीं करोगे ला तुन्फिकू अला मन इंद रसूलिल्लाह, सुभान अल्लाह ऐसा कहते हैं। कारी साहब ये ढीले हैं, देखे ना, जब कम से कम आपको कुरान की बात समझ आए तो सुभान अल्लाह तो जोर से कहना चाहिए। मुझे पता लगे कि लाहौरियों के अंदर भी वो जज्बा है। ये वो लाहौरी हैं जिनके ऊपर हजरत मौला अहमद अली लाहौरी ने मेहनत करके दिखाई है। कौन लाहौरी? आपको पता है जब हजरत लाहौरी रहमतुल्लाह अलैह को खत्म नबूवत के लिए जेल के अंदर डाला गया, बर्फ के ऊपर उनको लिटाया गया और लाहौरी का जिस्म बिल्कुल सख्त हो गया, ठंडा हो गया, उनको हटाया गया, कहा गया लाहौरी आप बताओ। लाहौरी ने पता है क्या जवाब दिया? हजरत लाहौरी ने फरमाया जालमो तुमने मेरे जिस्म को तो ठंडा कर दिया, मेरे ईमान को और भी गर्म कर दिया। और फरमाया जब तक लाहौरी के जिस्म में जान है लाहौरी खत्म नबूवत का नारा लगाता रहेगा। लाहौर पर तो हजरत लाहौरी ने इतनी मेहनत की और आज लाहौर वाले खामोश हैं। लाहौर वालों का जज्बा मुजाहिदों की तरह होना चाहिए, जो बात समझ आए सुभान अल्लाह कहें। तो क्या कहा था यहूदियों ने, मुनाफिकीन ने, कि जो हुजूर के पास पढ़ने वाले हैं इनका खर्चा, इनका नानो नफका बंद कर दो, ला तुन्फिकू। उलमाए किराम बैठे हैं, सूरह मुनाफिकीन को उठाकर देखो 28वां पारा है, अला मन इंद रसूलिल्लाह हत्ता यनफज़ू, कहने लगे जब तुम इन पर खर्च नहीं करोगे ये इधर उधर भाग जाएंगे, जब खाना पीना ही नहीं मिलेगा तो ये क्या करेंगे। तो आज भी वही यहूदी जहन है, मदारस के खिलाफ आज भी वही जहन काम करता है कि इनको चंदे बंद कर दो, इनका खाना पीना बंद कर दो, इनके फंड बंद कर दो, इनके ऊपर ये पाबंदियां लगा दो, इनके ऊपर ये पाबंदियां लगा दो। जब तुम पाबंदियां लगा दोगे मदारस को फंड नहीं मिलेगा तो ये बच्चे कहाँ से पढ़ेंगे। यही सुना है ना आपने भी, लेकिन इसका जवाब अल्लाह ने 1400 साल पहले दे दिया था। अल्लाह ने फरमाया जब मुनाफिकीन ने ये कहा ला तुन्फिकू अला मन इंद रसूलिल्लाह हत्ता यन्फज़ू, अल्लाह ने आगे खुद जवाब दिया, फरमाया वलिल्लाहि खज़ाइनुस समावाति वल अर्ध, जिसको समझ आई है वही बाबा जब बुलंद सुभान अल्लाह कहे। अल्लाह ने फरमाया वलिल्लाहि खज़ाइनुस समावाति वल अर्ध, फरमाया ओ मुनाफिको, ओ यहूदियो, ओ दुनिया के बेदीनो, ओ मदारिस के खिलाफ काम करने वालों, मसाजिद के खिलाफ काम करने वालों, उलमा के खिलाफ काम करने वालों, कुरान के खिलाफ काम करने वालों, आओ कुरान का ऐलान सुन लो। अगर तुम ये कभी नहीं इतराना कि ये मैं खर्चा कर रहा हूँ, मैं बंद कर दूंगा ये मदरसा बंद हो जाएगा, अल्लाह की कसम जब मदारिस वाले अल्लाह की रजा के लिए ये कुरान पढ़ाती हैं, अल्लाह की रजा के लिए ये मदरसा चलाती हैं, अल्लाह की रजा के लिए 24 घंटे जब ये कुरान की क्लास लगाते हैं, तो मेरा अल्लाह ऐलान कर देता है कि इनके रिज़्क़ का जिम्मा मेरे है। क्यों? फरमाया वलिल्लाहि खज़ाइनुस समावाति वल अर्ज़, जमीन व आसमान के खजाने अल्लाह के हैं, जमीन आसमान के खजाने किसके हैं, बंदनवाज से कहें। अल्लाह ने जिसको जबान दी है वो कहे, जिसकी किराए की जबान है वो ना बोले। जमीन आसमान के खजाने किसके हैं, बुलंद आवाज से कहें, जमीन आसमान के खजाने किसके हैं, इज्जत कमाले कौन है, जिल्लत कमाले कौन है, रिस्क कमाले कौन है, भूख आ जाए तो खत्म करने वाला कौन है, मुसीबत में अगर मुश्किल कुशाई करने वाला कौन है, अल्लाह मौत देने वाला कौन है, जिंदगी का मालिक कौन है, हर चीज देने वाला कौन है, जोर से बोलो अल्लाह।
तो वलिल्लाहि खज़ाइनु समावाती वल अर्ज़। फरमाइए सारे के सारे खजाने अल्लाह के हैं, तुम कुछ भी खर्च न करो, तुम पूरा जोर लगा लो, इनके फंड बंद कर दो, मदारिस खत्म करने की पूरी कोशिश कर लो। रब्बे अकबर की कसम है, जब तक दुनिया कायम है कुरान भी रहेगा, कुरान वाले भी रहेंगे। इंशाअल्लाह कहो, कुरान रहेगा, कुरान वाले भी रहेंगे। और ये सुनो, अगर तुम ये चाहते हो हमारी ये कोशिश कामयाब हो जाए, रब्बे अकबर की कसम, जिस दिन दुनिया से कुरान खत्म होगा फिर दुनिया भी खत्म हो जाएगी। ये हो ही नहीं सकता। मैं कहता हूं ये दुनिया एक जिस्म है, अल्लाह का कुरान और कलमा तैयबा उसकी रूह है। जब तक इसकी रूह बाकी है, कुरान बाकी है, कुरान वाले बाकी हैं, कलमा बाकी है, कलमे वाले बाकी हैं, उस वक्त तक दुनिया बाकी है। जब ये खत्म तो दुनिया भी खत्म। और मैं आप हजरात से भी एक बात करना चाहता हूं, खुश नसीब है वो लोग जो मदारिस के ऊपर खर्च करते हैं, जो मदारिस के ऊपर अपने जान और माल से कोशिश करके उनको देते हैं। ये अल्लाह के बरगुजीदे हैं, हर एक का माल इन मदारिस के ऊपर नहीं लग सकता। जिसका इनके ऊपर माल लगता है वो बहुत ही खुश नसीब है कि वो कुरान की हिफाजत के अंदर इन उलमा का साथ दे रहा है। इंशाअल्लाह जब तक कुरान रहेगी दुनिया रहेगी, कुरान भी रहेगा और कुरान वाले भी रहेंगे इंशाअल्लाह। और याद रखना, ये जो कुरान के भी हाफिज हुए हैं ना, क्यामत वाले दिन फरमाया इमाम अल-अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैदान महशर के अंदर नफसी नफसी का आलम होगा, हर बंदा परेशान होगा, हर बंदे को अपनी फिक्र लगी हुई होगी। वहाँ किसी एमएलए का कोई कोटा नहीं होगा, वहाँ किसी वजीर का कोई कोटा नहीं होगा, वहाँ किसी सदर का कोई कोटा नहीं होगा, वहाँ वजीर आजम का कोटा नहीं होगा, वहाँ किसी सेनेटर का कोटा नहीं होगा, वहाँ किसी मेंबर और नंबरदार का कोटा नहीं होगा, वहाँ कोटा होगा इन कुरान के हुफाज का, ऐलान होगा। फरमाया हाफिज कुरान को बुलाओ, हाफिज कुरान आएंगे, अल्लाह हुक्म फरमाएंगे। फरमाया इस तरह करो, तुम कुरान पढ़ते जाओ और जन्नत की सीढ़ियों पे चढ़ते जाओ, जहाँ तुम्हारा कुरान खत्म होगा, जहाँ वन्नास की सीन होगी, वहाँ तुम्हारा जन्नत का माल होगा। वो हाफिज कुरान कहेंगे, अल्लाह मैं अकेला कैसे जन्नत के अंदर जाऊं, ये मेरे बाप ने मेरे ऊपर इतनी मेहनत फरमाई, मेरे बाप ने मेरे ऊपर इतनी खर्चा किया, मेरे बाप ने मजदूरी करके मेरे ऊपर खर्चा किया, सर्दी में काम करके मेरे ऊपर खर्चा किया, गर्मी के अंदर काम करता मेरे ऊपर खर्चा करता, मेरे अल्लाह मेरे बाप ने अपने पसीने बहाकर मेरे खर्चे को पूरा किया, मेरे बाप के घर के अंदर फाके तक हुआ करते थे, लेकिन इसने कभी मुझे नहीं कहा बेटा मैं तुम्हारा खर्चा बर्दाश्त नहीं कर सकता, अब तुम कुरान पढ़ना छोड़ दो। नहीं नहीं, इन्होंने मेहनत की और इतनी मेहनत करने के बाद मुझे कुरान का हाफिज बनाया। ए मेरे परवरदिगार आलम, मेरी माँ ने मेरी मोहब्बत की कितनी बड़ी कुर्बानी दी, मुझे घर से दूर मदरसे के अंदर भेज दिया, मुझे घर के दूर मदरसे के अंदर कारी साहब के पास छोड़ के आ गए। अल्लाह आज अगर मेरे साथ मेरे वालिदैन जन्नत में नहीं जाएंगे, ये देखो मेरे मामू ने मेरे ऊपर मेहनत की थी, मेरे चाचू ने मेरे ऊपर मेहनत की थी, ये हमारे मोहल्ले के ये बड़े आदमी थे, इन्होंने हमारे ऊपर कुरान पढ़ने पे खर्चा किया था, अल्लाह आज मैं अकेला कैसे जन्नत के अंदर चला जाऊं। ये सारे के सारे कुरान मिक्स करने के पीछे जिनकी इतनी बड़ी मेहनत है, मैं उनको छोड़ के नहीं जा सकता। अल्लाह फरमाएंगे ओ हाफिज कुरान, इस तरह कर तो अपने खानदान में से 10 ऐसे आदमी जिनके ऊपर जहन्नम वाजिब हो चुकी होगी। मेरे भाइयों तवज्जो करना, अगर कोई गुनाहगार बैठा है, अगर कोई शराब पीने वाला है, कोई जिना करने वाला है, कोई चोरी करने वाला है, कोई झूठ बोलने वाला है, बड़े बड़े गुनाहगार होंगे जिनके ऊपर जहन्नम का फैसला हो चुका होगा। अल्लाह फरमाएंगे जा मेरा हाफिज कुरान, आज अपने खानदान के उन 10 लोगों को हाथ से पकड़कर जन्नत के अंदर लेके जा। अल्लाहु अकबर।
العالمین ऐसा ताज पहनेंगे उस्ताद की रोशनी सूरज की रोशनी से भी ज्यादा होगी। लोग हैरान होंगे, यारो ये कौन लोग हैं, ये कहां से आ गए, ये अल्लाह के नबी हैं, ये कौन मकाम वाले लोग हैं। ऐलान होगा ये वो खुश नसीब लोग हैं जिन्होंने दुनिया के ऊपर अपने बच्चों को कुरान का हाफिज बनाया था। लाहौर वालों में आपसे आज दस गुजारिश करता हूँ, अल्लाह का वास्ता है कभी इन छोटे छोटे मासूम बच्चों को नफरत की निगाह से ना देखना, कभी ये ना देखना कि इनके पाँव में जूती जूता नहीं है, इनके जो कपड़े हैं वो फटे पुराने हैं, इनके जिस्म के ऊपर सही लिबास नहीं है, इनके वजूद के ऊपर सही लिबास नहीं है। अल्लाह अकबर, याद रखना याद रखना, तुझे नहीं मालूम अगर ये छोटे बच्चे कुरान पढ़ने वाले ना हो पता नहीं तेरे और मेरे ऊपर कब से अल्लाह का अज़ाब आ चुका होता। इमाम अल-अंबिया रहमतुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब आदमी गुनाह करता है, रात के वक्त जानी जीना कर रहा होता है, फरमाया मेरे अल्लाह रब्बुल आलमीन को जला लाता है, अल्लाह पाक उसके ऊपर अजाब भेजने का इरादा कर चुके होते हैं। इस मामले में शराब पी जाती है, अल्लाह की खुलेआम ना फरमानी की जाती है, झूठ बोला जाता है, कत्ल किया जाता है। अल्लाहु अकबर, मैं कहता हूँ सड़कों के ऊपर आकर औरतें अल्लाह की खुलम खुला अल्लाह से लाने बगावत करके कहती हैं, मेरा जिसे मेरी मर्जी, मैं शादी नहीं करूंगी, मैं ऐसे रह जाऊंगी, मैं आजाद फिरना चाहती हूं, मैं अवारगी हासिल करना चाहती हूं। अल्लाह की कसम, जब अल्लाह की अदालत को इस तरह वो सरेआम पुकारती हैं, मेरे अल्लाह के जलाल आता है, मगर मेरे अल्लाह अजाब भेजने का इरादा करने के बाद जब देखते हैं ये छोटे मासूम बच्चे सुबह सुबह उठकर कारी साहब इनको उठाते हैं, इनको उठाकर वुजू कराते हैं, वुजू कराने के बाद ये तहज्जुद पढ़ते हैं, ये तहज्जुद की नमाज पढ़ने के बाद दुआ मांगती हैं, इस पूरे इलाके के लिए दुआ मांगती हैं, इस पूरे इलाके के ऊपर रहमत के लिए दुआ मांगते हैं। उसके बाद ये बैठकर कुरान की तिलावत करना शुरू करते हैं। हदीस पाक में आता है अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाती हैं, ओ फरिश्तों रुक जाओ रुक जाओ, ठहर जाओ ठहर जाओ, ये देखो ठीक है, यहाँ जानी जीना कर रहा है, यहाँ शराबी शराब पी रहा है, यहाँ सारे मेरे नाफरमान है, लेकिन इस इलाके के इस महल्ले के अंदर ये देखो मदरसा जमालुल कुरान में छोटे छोटे मासूम बच्चे मेरा कुरान किस तोतली जबान से पढ़ रहे हैं, ये जगह ये कुरान के मासूम बच्चे कुरान पढ़ते हैं, मुझे हया आती है, मैं उस महल्ले के ऊपर अजाब भेजूं। ये देखो ये छोटे बच्चे, आप ये जहन में रख लो, इनको नफरत की निगाह से ना देखा करो, इनको मोहब्बत की निगाह से देखा करो, अगर ये कहीं मिल जाए इनको जेब खर्ची भी दे दिया करो, ये कहीं मिल जाए इनके हाथ चूम लिया करो, इनके चेहरे को चूम लिया करो, अल्लाह की कसम मुमकिन है कि इनके कुरान पढ़ने की वजह से आज तेरे और मेरे गुनाह छुपे हुए हैं, इनके कुरान पढ़ने की वजह से आज तू और मैं अजाब से बचे हुए हैं, इनके कुरान पढ़ने की वजह से अल्लाह तुझे और मुझे रिज़्क़ अता फरमा रही है। इमाम अल-अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक सहाबी रसूल आए, अर्ज किया या रसूल अल्लाह, मैं सारा दिन कमाई करता हूँ, मैं सारा दिन मेहनत मजदूरी करता हूँ, ये मेरा भाई है, ये मेरा भाई आपकी खिदमत में बैठा रहता है, मेरा भाई कुछ कमाता नहीं है, मेरा भाई दुनिया का कोई काम नहीं करता है, या रसूल अल्लाह आप इससे फरमाएं ये भी मेरे बराबर आकर काम काज कर लिया करे। अल्लाहु अकबर, इमाम अल-अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ओ मेरे गुलाम, तुझे क्या पता, तू तो समझता है मुझे मेरी मेहनत की वजह से ये माल मिलता है, मुझे मेरी मजदूरी की वजह से रिस्क मिलता है, मेरी कमाई की वजह से ये रिस्क मिलता है। फरमाया ना ना, तेरे इस भाई की इस कुरान को याद करने की वजह से, मेरे हदीस को याद करने की वजह से, मेरे दीन को याद करने की वजह से, इसके इस मदरसे के अंदर बैठने की बरकत से अल्लाह तुझे भी रिस्क अता फरमाते हैं। तो ये यकीन कर लो अल्लाहु अकबर कि ये जो तुझे और मुझे रिस्क मिलता है, ये जो तुझे और मुझे आज सही माने के अंदर तू और मैं
इंसानी शक्ल के अंदर बैठे हैं, ये इन कुरान पढ़ने वाले मासूम बच्चों की वजह से है। तो आप चाहते हैं ये मदारिस बाकी रहे? ऐसा ऐसा कहे हैं, कारी साहब बहुत ढीले ढीले हैं। अच्छा खाना नहीं खाया? नहीं, इंशाल्लाह खाना आपको भरपूर मिलेगा। आप थोड़ा सा, बस थोड़ा वक्त है, मुझे कारी साहब ने 10:30 बजे का कहा था, अभी टाइम हो गया है, मैं 2-3 मिनट में अपनी बात खत्म करना चाहता हूँ। तो आप ये बताएं, कुरान वाले रहे, कुरान वाले क्यामत तक रहेंगे? तो आप ये चाहते हैं कुरान बाकी रहे, कुरान वाले भी बाकी रहे, मदारिस बाकी रहे, मसाजिद बाकी रहे, उलमा बाकी रहे? आप कोशिश भी करेंगे? अगर कुरान के ऊपर कोई वक्त आ जाए, कुरान वालों के ऊपर कोई वक्त आ जाए, आप साथ देंगे? आप ये जान मांगे कुरान की खातर जान देंगे? मदारिस के ऊपर आ जाए, अपनी जान कुर्बान करेंगे, अपनी हर चीज कुर्बान करेंगे? पक्की बात है। एक बात अर्ज करना चाहता हूं कारी साहब से भी माजरत के साथ, कारी साहब ने मुझे कुछ नहीं कहा, मेरे दिल के अंदर ये बात आ रही है कि अल्हम्दुलिल्लाह 8 बच्चों ने कुरान हिफ्ज़ किया, अभी आपके सामने उनकी दस्तार बंदी होगी। कितने बच्चों ने? 14। अल्हम्दुलिल्लाह 14 बच्चों ने कुरान हिफ्ज़ किया, 14 बच्चों ने, कितनी बड़ी खुशनसीबी है। तो आप चाहते हैं ये मदरसा इसी तरीके से चलता रहे? तो मेरा दिल ये चाहता है कि कम से कम आप कारी साहब की 1 महीने की तनख्वाह मुझे अभी नकद दे दें। हिम्मत करें, जिसके दिल के अंदर अल्लाह बात डालता है, और याद रखें ये आपका दिया हुआ, अल्लाह की कसम जब तक ये बच्चे कुरान पढ़ते रहेंगे और आगे पढ़ाते रहेंगे, क़यामत तक आपके नामे आमाल में इसका सवाब लिखा जाएगा। जल्दी जल्दी बिस्मिल्लाह करें। सबसे पहले कौन बिस्मिल्लाह करता है? माशाल्लाह, ज्यादा नहीं कहा, 1 महीने की कारी साहब की तनख्वाह, ताकि मेरा इसके अंदर हिस्सा शामिल हो जाए। चलो जी माशाल्लाह, हिम्मत करें, मुझे दे 20,000 पूरा होगा तो फिर मैं माइक छोड़ूंगा, वरना मैं 12 बजे तक माइक नहीं छोड़ूंगा। जल्दी करें, हिम्मत करें माशाल्लाह। लाहौर वालों हिम्मत करो माशाल्लाह। जज़ाकअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। जल्दी जल्दी करें, और कारी साहब से भी माजरत के साथ, शायद कारी साहब, मुझे कारी साहब ने कुछ भी नहीं कहा, लेकिन मेरा एक विजदान है कि ये कहते हैं ना, अब्दालु अलल खैरी का फाइली ही, कि दलालत करने वाला खैर के ऊपर वो भी बराबर का हिस्सेदार होता है, कि अब ये मेरा हिस्सा हो जाएगा इसके अंदर। हिम्मत करें माशाल्लाह, अल्लाह बहुत कबूल फरमाए। चले दे माशाल्लाह माशाल्लाह, हिम्मत करें। जज़ाकुमुल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, जज़ाकुमुल्लाह, हिम्मत करें जी माशाल्लाह, अल्लाह पाक कबूल फरमाए, हिम्मत करें माशाल्लाह। और एक बात याद रखना, ये जिसको अल्लाह तौफीक दे रहा है, ये अल्लाह की तौफीक से होगा, अल्लाह की तौफीक के बगैर नहीं होगा। जज़ाकुमुल्लाह, जज़ाकुमुल्लाह, हिम्मत करें जी माशाल्लाह। जिसको अल्लाह तौफीक देगा वो अपनी जेब से कुछ निकालेगा, अल्लाह की तौफीक के अलावा नहीं निकलेगा। हिम्मत फरमाए माशाल्लाह। जिसने अभी तक जेब में हाथ नहीं डाला उसको शैतान ने बहकाया हुआ है। देखो हमने कोई ये नहीं कहा कि कोई हर कोई 1,000 दे, जरूरी नहीं है, अल्लाह ने जितनी तौफीक दी उतनी दें, लेकिन इस तौफीक से खाली कोई ना जाए। अल्लाह पाक कबूल फरमाए जी, अल्लाह पाक कबूल फरमाए जी माशाल्लाह, खाली कोई भी ना जाए। चलो आप कहेंगे यार मौलवी साहब खुद तो कर रहा है, लेकिन खुद तो अपनी जेब में, चलो मैं भी देखता हूँ, क्योंकि ये ना हो कि अल्लाह की तौफीक से फिर मैं भी खाली रह जाऊँ। चलो जी, अल्लाह ने मुझे भी तौफीक दे दी, सुभान अल्लाह कहे। ये मैं कहता हूँ कि हजरत कारी साहब के इखलास की बरकत है, यकीन जानो ये अल्लाह के नेक बंदे जो इखलास से काम करते हैं उनकी मेहनत की वजह से ही होता है। हिम्मत करें माशाल्लाह,
मेरा अंदाजा है कि 15,000 हो गया है, सिर्फ 5,000 बाकी बच गया है। अंदाजा है एक मेरा, पूरी गिनती तो नहीं की। माशाल्लाह माशाल्लाह, ये बात भी सही है। चलो जी माशाल्लाह, देखें जी बड़े बड़े अकाबरीन बैठे हैं, बुजुर्ग बैठे हैं, इनकी बरकत की वजह से तो माशाल्लाह ये होता है। माशाल्लाह माशाल्लाह, बस जल्दी करें, टाइम बहुत थोड़ा है, अभी बच्चों की दस्तारबंदी भी होनी है। मैं आपको एक छोटी सी बात बताता हूँ। कारी साहब, मैं हिफ्स पढ़ता था, बिल्कुल मासूम था, शायद पहले दूसरे चौथे पारे में होऊंगा, दसवें पारे में ज़्यादा से ज़्यादा। एक जमात आई, पता नहीं है कहाँ की जमात थी। उस वक़्त हमें हमारे वालिद हैं ना, 50 पैसे रोज़ाना की खर्ची मिलती थी या 25 पैसे। तो जमात में से ना एक बुज़ुर्ग आदमी थे, तो उन्होंने मुझे बुलाया, मेरे सर पे शफ़क़त मोहब्बत से हाथ फेरा और अपनी जेब से मुझे 10 रुपये निकाल के दिए। मैं बड़ा खुश, उस वक़्त 10 रुपये तो आज के 1,000 से भी ज़्यादा था। तो उनकी आंखों में आंसू आ गए, कहने लगे, बेटा तो कुरान का हाफिज बन रहा है, जब अल्लाह पाक क़यामत वाले दिन ये कहें कि 10 बंदों को जन्नत के अंदर लेके जाओ, मुझे ना भूलना। मुझे नहीं पता कि वो अल्लाह वाला कौन था, मुझे नहीं पता कि वो कहाँ का था, मुझे नहीं पता वो जिंदा है या फौत हो चुका, लेकिन मैं जब भी मुझे याद आता है मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ, अल्लाह उसको जन्नत और फिरदौस अता फरमाना। ये मासूम बच्चे ऐसे ना समझे, इंशाल्लाह ये जो आपका दिया हुआ है इसका पता आपको लगेगा आंख बंद होने के बाद, कब्र के अंदर, मैदान महशर के अंदर, कि जो अल्लाह की रजा के लिए आपने दिया था उसकी कितनी कीमत थी। वा आखिरु दावना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।